एक छोटी सी चिड़िया थी, बुलबुली, जो हर सुबह अपनी मीठी आवाज से सबको जगाती थी। लेकिन कोई भी उसकी तारीफ नहीं करता था। एक दिन एक बूढ़ा पीपल का पेड़ बोला, अगर तुम कल नहीं गाओगी तो देखो क्या होगा। अगली सुबह जंगल में सब शांत था। हाथी और खरगोश उदास थे, उन्हें बुलबुली की आवाज याद आ रही थी। बुलबुली ने फिर गाना शुरू किया और पूरा जंगल खुश हो गया। सब जानवर बोले, तुम हमारी सबसे अच्छी दोस्त हो। सीख, छोटी सी आवाज भी पूरी दुनिया को रोशन कर सकती है। अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो वीडियो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें।